Chegou a hora. Solta o som. इस घोर कलयुग में कोई मानव मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम तो नहीं बन सकता, परंतु पराक्रमी रावण जरूर बन सकता है, जो अपनी बहन के अस्तित्व के लिए ईश्वर से लड़ पड़े। बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से, बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से। हट रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ मैं। हट रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ मैं। सनी देवदास मेरा दशानंद रावण हूँ मैं। काल कुएं में लटके मेरा दशानंद रावण हूँ मैं। रावण मिट जाएगा परंतु झुकेगा नहीं। लंकापति लंकेश दशानंद रावण हूँ मैं। शिवभक्त कहते तुझे दशानंद रावण हूँ मैं। हट रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ मैं। हट रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ मैं। पर्सनली चैट मेरे रावण रावण हूँ मैं। सबसे बड़ा ज्ञानी कहते रावण रावण हूँ मैं। हट रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ मैं। हट रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ मैं। सबसे बड़ा ज्ञानी मैं, जब ज्ञान इतना होगा तो थोड़ा सा भी मानी मैं। सारी दुनिया कांपती है एक मेरी वाणी में, मेरी वाणी में। सारी दुनिया कांपती है एक मेरी वाणी में। हट रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ मैं। हट रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ मैं। सनी देवदास मेरा दशानंद रावण हूँ मैं। काल कुएं में लटके मेरा दशानंद रावण हूँ मैं। लंकापति लंकेश दशानंद रावण हूँ मैं। शिवभक्त कहते मुझे दशानंद रावण हूँ मैं। हट रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ मैं। हट रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ मैं। इस घोर कलयुग में कोई मानव मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम तो नहीं बन सकता, पराक्रमी रावण जरूर बन सकता है, जो अपनी बहन के अस्तित्व के लिए ईश्वर से लड़ पड़े। बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से, बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से। हट रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ मैं। हट रावण रावण हूँ मैं, दशानंद